गया जिले में लॉकडाउन की स्थिति में गया NH 82 सड़क मार्ग पर 4 लेन सड़क निर्माण का कार्य आरंभ हो चुका है। लॉकडाउन में सड़क निर्माण का कार्य शुरू। रोड कंस्ट्रक्शन स्टार्टेड इन लॉकडाउन। गया जिले में लॉकडाउन की स्थिति में गया NH 82 सड़क मार्ग पर 4 लेन सड़क निर्माण का कार्य आरंभ हो चुका है। तकरीबन 1 माह के बाद सड़क निर्माण का कार्य पुनः शुरू हुआ है। जितने भी कार्य में लगे कर्मी, पदाधिकारी तथा श्रमिक हैं, सभी को सैनिटाइज कर कार्य करने की अनुमति दी गई है। कार्य में लगे सभी लोगों को सैनिटाइज करने के लिए सैनिटाइजर मशीन लगाया गया है। लॉकडाउन के मद्देनजर यह कार्य आरंभ हुआ है। इस सड़क निर्माण कार्य में बड़ी संख्या में लोग कार्य में लगे हैं। लॉकडाउन के मद्देनजर यह कार्य प्रारंभ हुआ है। इस सड़क निर्माण के कार्य को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए किया जा रहा है, क्योंकि कोरोना महामारी के खतरे से बचते हुए कार्य हो रहा है। गया जिला प्रशासन लॉकडाउन में कार्य करने की स्वीकृति दी है, परंतु लॉकडाउन का पालन करते हुए कार्य की अनुमति दी है। उस निर्देश का पालन करते हुए सड़क का निर्माण जारी है। इससे मजदूरों को कार्य मिला है। लॉकडाउन की स्थिति में मजदूर बैठे थे, परंतु अब उन्हें काम मिला है और उम्मीद जगा है कि इसी तरह काम से हम आगे काम करते हुए बढ़ेंगे। सड़क निर्माण की गति, सड़क निर्माण का कार्य प्रगति पर है और मजदूरों की भी अब उम्मीद जगी है कि काम मिला है और आगे भी काम मिलेगा। ये लॉकडाउन की विषम परिस्थिति है और बहुत भयावह परिस्थिति है, फिर भी काम को आरंभ कराया गया है। सभी जानते हैं कि कोरोना महामारी जो है वो जानलेवा खतरे का है। कोरोना एक जानलेवा बीमारी है जिससे बचना अनिवार्य है और उससे बचने के लिए इंडिया को लॉकडाउन किया गया है और लॉकडाउन का पालन करते हुए सभी लोग अपने अपने घरों में हैं। स्टे होम, स्टे सेफ। घर में रहें, सुरक्षित रहें, सेफ रहें, यही सरकार की कामना है। अभी सर लॉकडाउन चल रहा है। लॉकडाउन में किस तरह से अभी कंस्ट्रक्शन का कार्य शुरू हुआ है? अभी लॉकडाउन से हम लोग 20 तारीख से काम शुरू किया है परमिशन मिलने के बाद, और पूरा हम लोग सारे स्टाफ को सैनिटाइजर कर रहे हैं। सैनिटाइजर रूम भी बनाए हैं, हैंड वॉश करवा रहे हैं, प्रॉपर तरीके से सब कुछ हम लोग कर रहे हैं। बाहर से कोई स्टाफ हमारे आया नहीं है। लोकल ड्राइवर्स हैं, कर्मचारी हैं जो आ रहे हैं। थर्मल स्कैनिंग मशीन रखा है हम लोगों ने, उन से डेली टेम्परेचर चेक करते हैं। उसके बाद हम लोग का पूरा जो प्रधानमंत्री का गाइडलाइंस है या जो कोरोना के प्रति जो गाइडलाइंस है उसके मद्देनज़र हम लोग सब कुछ फॉलो करते हुए सारा काम कर रहे हैं। जी, क्या कौन सा वर्क अभी चालू हुआ है? अभी हमारा DBM चल रहा है और GSB वगैरह चल रहा है, अर्थवर्क का काम चल रहा है। जो भी है कंस्ट्रक्शन का काम बहुत फास्ट नहीं, लेकिन धीरे धीरे हम लोग का गति पकड़ रहा है काम।
प्रोजेक्ट का काम चल रहा है वो प्रधानमंत्री के गाइडलाइन के अनुसार चल रहा है। हमारे यहाँ लगभग 120 लेबर काम कर रहे हैं, सारे प्लांट में सभी चालू हैं। जितने गाइडलाइंस हैं हम लोग पूरा पालन कर रहे हैं और सब जितने स्टाफ हैं सबको सैनिटाइज कर रहे हैं। सब अलग अलग जगह से आते हैं, कहीं भी कोई दूसरे स्टेट से नहीं आ रहे हैं। सब जो है सब लोकल आदमी काम कर रहे हैं और सबका ध्यान रखा जाता है। यहाँ किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। सब लोग सब अपना डिस्टेंस बना के काम करते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। अभी कहाँ कहाँ काम शुरू हुआ है? अभी हमारा काम चल रहा है वजीरगंज बाईपास में 88 चाइनीज में, और हमारा चल रहा है 10 चाइनीज में चल रहा है। आरओबी का काम चल रहा है और 42 में चल रहा है। यथवर का काम चल रहा है, डीबीएम का काम चल रहा है, बीटी का काम और कंक्रीट का वर्क चल रहा है। सारे वर्क अभी चल रहा है। and press the bell icon.